फील्ड में अभी कुछ दिनों पहले पीडब्ल्यूआई के साथ बातचीत हुई थी, इतने अच्छे आइडियाज आए। और आप तो जानते ही हैं, इन 4 वर्षों में जब भी आपके साथ मैं ट्रैवल किया हूं, 35 से कम एज के लोगों के साथ, अधिकारी और कर्मचारियों के साथ बातचीत करने से जितने आइडियाज आए, उन्हीं आइडियाज को तो इंप्लीमेंट करके ये लेवल पहुंचाया अचीवमेंट का। तो ऐसे आइडियाज को लो, आप खुल के एक्सेप्ट करो, स्वीकार करो, ट्राई करो। फेल होंगे 10 में से 8 फेल होंगे, 2 सक्सेसफुल होंगे। वो 2 सक्सेसफुल कहां से कहां पहुंचा देंगे। हम सब ने सुने एडिसन के किस्से, हम सब ने कई बड़े साइंटिस्ट के, इनोवेटर्स के किस्से सुने। 100 में से 5 आइडिया सक्सेसफुल होता है, बड़ा आदमी बन जाता है। आप भी आइडियाज को बहुत गंभीरता से लीजिए। जनरल मैनेजर्स, पीएचओडीज, एचओडीज, डीआरएम्स, एडीआरएम्स, please listen to your people. Please listen to your field staff. Please listen to the thoughts which come from the people who are actually working on the ground. उनकी बात सुनो, उनके आइडियाज को लो और उस इनोवेशन से आगे बढ़ो।